देखो 인정, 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 인정. 야, 인정. 야, 인정. 야, 인정. 야, 인정.
यार नीचा यार नीचा यार नीचा। नहीं देंगे चलो चिड़ियाघर से अब आ गए हैं रमीज मार्केट में, थोड़ा सामान लेंगे और अब जाएंगे घर। तो अभी हम लोग जा रहे हैं मार्केट के अंदर और सामान लेके मिलते हैं, क्योंकि अब अंदर का ये लोग रिकॉर्डिंग नहीं करने देते हैं, कहीं कहीं अलाउड है कहीं कहीं नहीं है। तो चलिए फिर मार्केट से सामान लेते हैं, फिर घर जाके मिलते हैं आप लोगों से। दोस्तों आज ऋषि ये खरीद के लाया है। ऋषि बहुत बदमाश हो गया है, क्या करें, कुछ कर ही नहीं सकते हैं। और यहाँ पे लाया है कैंडी खरीद के, इसको हवा मिठाई हम लोग बोलते हैं, और यह नहीं खाया है। और यहाँ पे हम थोड़ा सब्जी वब्जी, यहाँ पे संतरा, चुकंदर, नींबू, गोभी, पपीता, केला, बैगन, अनार, आलू, गुलाब जामुन, अंडा और ये है चीज। और यहाँ पे है ऋषि का तो दोस्तों यही सब घर का ऋषि के लिए, थोड़ा कुकीज, चिप्स और ये सब कुछ मेरे कुकिंग चैनल का भी सामान है। और जो जो समझ में आया वो लिए हैं, क्योंकि ज़रूरत था, तो बस यही सब आप लोग देख लीजिए। और यहाँ पे है कप है, गिलास है, बस यही सब लेके आए हैं। दोस्तों यहाँ पे बहुत हंसी मजाक चले। एक ऋषि के लिए बैठने के लिए टेबल भी लाए हैं, और यहाँ पर ऋषि अपना टॉय से कितना स्टार्ट कर दिया है। तो ये एक टिशू, ऋषि जितना भी टिशू आया था सब का डब्बा फाड़ दिया है। तो इसलिए एक टिशू का हम डब्बा लाए हैं, इसमें सारा टिशू, मतलब एक डब्बा टिशू आराम से आ जाएगा एक बार में। तो और ये पराठा या कुछ भी तवा पे लगाने के लिए, घिसने के लिए ब्रश, और बस देखते जाइए यही सब। तो गाइस अब लोग देखते हैं, मम्मा का पेन लिया दिया और संगे मम्मा का कप लिया दिया है, और मम्मा का एक चीज लिया है, यानी कि लिए कप। तो दोस्तों यहाँ पे सामान भी निकाला जा रहा है, साथ में मस्ती भी चल रहा है, और मस्ती के साथ साथ ऋषि अपना कर रहा है। तो कैसा लगा आप लोगों को जरूर कमेंट करके बताइएगा। सामान जो हम लाए हैं अपनी कुकिंग चैनल के लिए, तो ये देखिए कितना बड़ा मग लाए हैं। तो चलिए दोस्तों, आपको हम जो लाए थे वो दिखा दिए हैं। आप चलते हैं खाना पीना का तैयारी करने, और अभी खाना वाना बनेगा, फिर मिलते हैं। और यहाँ पे देखिए कितना क्यूट सा हम चॉपर लाए हैं, बहुत ही अच्छा, बहुत ही प्यारा है। ओके दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।